हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो आज हम आप लोगों के लिए जो चैलेंजिंग वीडियो लेके आए हैं, ये तो ऑब्वियसली रिक्वेस्टेड वीडियो है। और ये वाला जो चैलेंज है, आप लोगों को थंबनेल देख के पता चल गया होगा, फिर भी मैं बता दे रही हूँ आप लोगों को। ये वाला जो चैलेंजिंग वीडियो है, ये मैंने कभी भी ट्राई नहीं किया, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आज मैं इसको आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, ठीक है। तो हाँ, जो चैलेंज है वो है खाँसी के ऊपर वीडियो, मतलब कफ़िंग के। तो उसके जो चैलेंज है मैंने एक्सेप्ट कर लिया है, और जिसने किया है उसको भी थैंक्स कि मुझे न्यू वाला एक चैलेंज देने के लिए। तो पता नहीं कैसे क्या होगा, बट आई विल ट्राई फर्स्ट टाइम। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। और चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास का जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंच जाए। और आप लोग चैलेंजिंग वीडियो ज़्यादा पसंद करते हो तो क्या करें, आप लोगों का मतलब पसंद की बात है तो आप लोगों के लिए तो बनाना पड़ेगा। तो चलिए लेट्स स्टार्ट। खाँसते-खाँसते ना, मतलब सचमुच का खाँसी आ रहा है यार, सच में। तो सर्दियों का मौसम नहीं है, फिर भी अभी जो वेदर है, अभी बारिश हो रहा है, तो खाँसी जुकाम तो हर किसी को लगा, मतलब लगा ही रहता है। तो मुझे अभी तक नहीं हुआ है। पता नहीं कब हो जाए। तो मुझे बहुत मज़ा आ रहा है ये वाला चैलेंज जो है, इसको पूरा करने के लिए। आई एम सो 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 एक्साइटेड। मतलब पहले से ही थी, आज इसको कर रही हूँ। काफ़ी दिनों से सोच रही थी तो करूँगी, तो आज लो अपलोड कर दिया। और आप लोगों को अगर पार्ट 2 देखना है आप लोगों को अगर पार्ट 2 देखना है तो आप लोग मुझे कमेंट बताइएगा ज़रूर। यार, झूठ-मूठ का खाँसते-खाँसते मुझे सचमुच का खाँसी आ रहा है अभी। तो चलिए, आज और ज़्यादा नहीं खा सकती मैं। आज के लिए वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आता हो, तो अगर आप लोग पार्ट 2 देखना चाहते हो तो मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, तो मैं ज़रूर पार्ट 2 लेके आऊँगी। और और क्या, चलो वीडियो पे लाइक करते रहो। बाय।